अभी मैं आया था वॉशिंग मशीन चेक करने के लिए। वॉशिंग मशीन में कस्टमर का कहना था कि स्पिन मोटर नहीं चालू हो रहा है, यानी कि कपड़ा सुखाने वाला मशीन नहीं ऑन हो रहा है। तो मैंने चेक करके मैं गया था यहाँ पे, तो स्पिन मोटर इसका ख़राब था। अभी मैं स्पिन मोटर लेकर के आया हूँ। स्पिन मोटर इसका चेंज करना है और एक इसका बफर चेंज करना है, प्लस में इसका एक कैपेसिटर भी वीक पड़ी है, कैपेसिटर चेंज करना है। ये गोदरेज की है। अभी मैं चेंज करके आपको दिखाता हूँ।